right. Let's start off with the different kinds of yields and rates portion. So we already understand X percent per annum compounded annually, semi-annually, that part. So I'll just give you a very quick revision of that portion in just a couple of minutes, and then we'll start off with the different rates. The objective of this part is to understand EAY, HPY, MMY, BEY, BDY. You'll be using it across throughout the time, fixed income and a lot of other subjects also. Fixed income basically is going to be using these rates. So you have to be very, very comfortable and confident in these rates. Starting mein sabko confusion hota hai, starting mein sabko problem hota hai, everybody gets irritated with this. But we'll do a lot of practice on this part actually, and uske baad mein ekdam comfortable ho jayega. इतना कुछ डिफिकल्ट नहीं है. फॉर्मूला मगअप करके करोगे ना तो शायद मेरे हिसाब से एरर ज्यादा होगा. एंड इफ यू जस्ट गेट द लॉजिक, गेट द आइडिया, देन आई थिंक यू विल मेक मच लेस एरर्स. यू विल नॉट मेक एरर्स एक्चुअली, एंड इट इज नॉट दैट डिफिकल्ट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम श्योर दैट यू अंडरस्टैंड दिस पार्ट कि वन बिकम्स वन प्लस आर बाय एम होल टू द पावर एम इंटू एन इंटू प्रिंसिपल इज योर अमाउंट. ये आता था आप लोग को. अमाउंट को वी राइट इट एज एफ वी नाउ, and P को भी write it as present value now. Rate is a rate per annum basis, per M is a compounding frequency. So if say for example you have 12% rate time 0 time 1 year, and if it is annually compounded, then 1 becomes 1.12, and effectively you have a 12% return. 12% you've already done, that is your EAY. Agar semi-annual hai, that means 1 becomes 1.06, and that becomes 1.06 square, which is 1.1236. Therefore, 12.36% is your EAY. This part, I believe you guys are comfortable with. We've already done this portion. Or, quarterly, monthly, bata de raha hun. So, quarterly will be 1.03 to the power 4, which becomes 1.1255, which is 12.55% EAY. 1.1255 is the amount. We always take the principal to be $1. One ka kitna hua? School mein shayad we were habituated of, to use your $100. 100 use karte the, cost price let be 100, everything 100. And monthly agar hoga, becomes 1.01 to the power 12, which is 1.1275. So 12.75% is your EAY. This part we had covered. Isme I hope nobody has any confusion with this part. And say if I tell you that the semi-annual rate, let's see if you can do it. Let's say if semi-annual rate is equal to semi-annual compounded at 7%, what is the monthly rate? What is the monthly rate? Give me the answer quickly. If I'm telling you that the semi-annual rate is equal to 7%, what is the monthly rate? And if I tell you monthly is 7%, then what is the semi-annually compounded rate? Obviously, all the rates are per annum basis. ट्राई करो एक बार. सेमी अगर 7 है तो मंथली कितना होगा? मंथली अगर 7% है तो सेमी कितना होगा? 6.8. गिव मी अ फ्यू मोर डेसिमल. व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट परसेंटेजेस, गिव मी 4 डेसिमल प्लेसेस. अच्छा, एग्जैक्ट 6.8. ओके, डाउटफुल आना नहीं चाहिए. 6.8042. Let's see. Try both of these quickly. Done. Let's see.
सेमी एनुअल रेट मतलब 1 बिकम्स 1.035 दैट इज 1.07 प्लस 0.07 बाय 2 इन 6 मंथ्स. 6 मंथ्स में इतना बनेगा तो 1 मंथ में कितना 1/6 इंटरेस्ट पोर्शन इनटू 2 सॉरी इनटू 12 दैट्स द आंसर. नहीं क्यों ऐसा सेमी एनुअल कंपाउंडिंग रेट है 7% मतलब क्या 0 6 मंथ्स 1 ईयर 1 becomes 1.035 in 6 months, correct? 1 plus 0.07 by 2. So, ye 6 months mein ho raha hai. Aap annual bhi karoge, to 12 karke divide by 12, oh sorry, square karke divide by 12 karoge na. I'll square this, then divide by 12. Arre, 2 by 12 is 1/6. Itna banega 6 months mein, to 1 month mein kitna? 2 by 1/6. Interest portion kitna? Minus 1. Into 12 is the answer. What did you get? 6.9 एग्जैक्ट. हजम नहीं हो रहा है. हाँ 6.9 एग्जैक्ट है. सरप्राइजिंग. एनीवेज गॉट इट एवरीवन अंडरस्टूड द आइडिया. एंड व्हेन आई एम सेइंग मंथली रेट इज 7% मतलब 1 बिकम्स इतना इन 1 मंथ तो 6 मंथ्स में कितना माइनस 1 इंटू 2 इज द आंसर. थिंक अबाउट इट. माइनस 1 इंटू 2 इज द आंसर. आप अगर ई ए वाई करने जाओगे ना तो 1 प्लस 0.07 बाय 12 इन 1 मंथ हुआ तो 12 1 ईयर में कितना होगा टू द पावर 12 तो 6 मंथ्स में कितना होगा टू द पावर हाफ तो टू द पावर 12 टू द पावर हाफ इज टू द पावर 6 ओनली. इंटरेस्ट पोर्शन इंटू 2 आंसर. एंड ऑब्वियसली इफ यू आर कंपाउंडिंग मंथली 7% पे तो ज्यादा रेट पे कंपाउंड करना होगा सेमी एनुअली बिकॉज कम बार इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट मिल रहा है तब जाकर के इक्विवेलेंट रेट हुआ ना. सी एंड दिस इज क्लास 9 का कंपाउंड इंटरेस्ट का सम आई एम डूइंग क्लास 9 का सम्स राइट नाउ. प्लीज देख लो कुछ कॉपी करने करो देन आई विल स्टार्ट विद एक्चुअली व्हाट आई वांटेड टू. Done. Understood this part? ये revise करा रहा हूँ, guys. I have to move a little ahead after this. All right. Now be very attentive. So we have to understand these five terms, five types का rates है. That is what we need to calculate. फर्स्ट टू ऑलरेडी आप लोग को आता है मोर ऑर लेस. आई जस्ट रिपीट द होल थिंग अगेन. सो व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज आई ड्रॉ काइंड ऑफ अ टेबल तो आप लोग भी वो टेबल के हिसाब से जगह छोड़ के एंड आई डू एग्जाम्पल्स पैरेलली. सो HPY EAY मेरे पास उतना स्पेस नहीं है बोर्ड पे तो मैं एक एक करके लिखूंगा. आई कीप ऑन रेजिंग इट. सो टेबल के लिए फाइव है तो जगह छोड़ देना वैसे एंड आई विल स्टार्ट डूइंग एग्जाम्पल्स वन आफ्टर द अदर. So HPY basically stands for holding period return. एक बार रुक जाओ, एक बार फर्स्ट लाइन दे देता हूं फिर यूल अंडरस्टैंड what टू डू. होल्डिंग पीरियड रिटर्न फॉर्मूला इज PN माइनस P0 प्लस CF by P0. We've already done this.
So this is how I'll give you for all the five. So I'll give you what the yield is all about. I'll give you the formula and I'll give you what the yield means. So ye pancho ke liye lagega and uske accordingly table, make the table, write the first line, and then I'll start with the examples. I'll keep on doing examples with each of the return types. Sorry, columns mat banai example, it won't fit, I'll do quite a few. Just make this table and then you do the examples after the table. So leave space for five things, five of these yields. Done. Let's see. So basically holding period yield बोल क्या रहा है? Say suppose मैंने time zero पे I invested 50, मेरा investment 50 investment was 50, I received a dividend of let's say 20 here or sorry 2 here at let's say 2 years, then 3 years पे I again received a dividend of 3, and then let's say 5 year 8 months पे I received a dividend of 4 and I sold the security for 60, let's say. Suppose aisa situation hai, I invested in a stock $50, dividend mila meko year 2, year 3 pe, and 5 year 8 months pe ja karke I sold the stock at 60 and I also received a dividend of 4. Now what is the holding period yield ya return, wo same hai, wo don't bother. Holding period yield HPY, holding period return ya yield kya hai? It is PN minus P0 by P0. Holding period return is nothing but your profit percentage. Selling price minus cost price by cost price. Discount selling price पे calculate होता है. Margin selling price पे calculate होता है. Profit या yield हमेशा initial investment पे cost price पे calculate होता है. Always. Margin or discount is calculated on the final price, the selling price. The return or the yield or the profit percentage is always calculated on the initial value. Correct? So PN minus P0 by P0 is the formula. But now it is not the sale of goods or something, जहाँ पर आपका एक selling price है, cost price है, यहाँ पर जब अपने stock buy कर रहे हैं, तो we are also getting certain intermediate cash flows. During the period of my investment, from time 0 to 5 year 8 months, I am also receiving certain cash flows in between. That intermediate cash flow is also a kind of part of your selling price, right? वो भी तो मिल ही रहा है. एक तरीके से inflows minus outflows by outflow है. Assuming the outflow is at the initial at the time of investment, at time 0. Bolo, good till here. So this is going to be how much? This is 60 minus 50 plus 2, 3, 4, 5, 4, 9 divided by 60. Sorry, 50. That is equal to 38%. Now one, I have not bothered about the time value of money part over here. Ki 2 ka future value karna, 3 ka karna. Wo sab abhi nahi kar rahe ek baar. Because it's a very simple formula, holding period return, कि आपका holding period के बीच में time 0 and 5 year 8 months के बीच में what is the return generated, and the return is not a per annum return. It is very simply कि मेरा जो holding period है उसमें मैंने क्या return generate किया. It is very simply कि मेरा जो holding period है उसमें मैंने what is the return that I have generated. हाँ, इट्स पॉसिबल दैट मेरे को डेटा दिया हुआ रहता कि ये इसको इन्वेस्ट किया इतना रेट पे, इसको इतना रेट पे, तो आई कुड हैव डन ऑल दैट, बट लेट्स नॉट गेट इनटू दैट पार्ट राइट नाउ. द ऑब्जेक्टिव ऑफ एन एचपीवाई इज वेरी वेरी सिंपल, कि इफ आई हैव इन्वेस्टेड $1 टुडे एट टाइम जीरो, 5 year 8 months पे आई विल गेट $1.38. आई एम जनरेटिंग अ 38% रिटर्न इन अ 5 year 8 months पीरियड, दैट इज 38 months. बोलो, इट्स एब्सोल्यूट रिटर्न. आई डोंट नो, आई मीन आई
it's not a non, not, it's not a per annum return. It's basically the return for the holding period. Let me explain. Ek aur tarike se. एब्सोल्यूट वाला चीज ना इसमें नहीं यूज करते हो वर्ड एब्सोल्यूट रिलेटिव वो अलग तरीके से आएगा सो एब्सोल्यूट रिटर्न इज व्हेन आई एम सेइंग इट्स 5% रिलेटिव रिटर्न इज मोर 1% मोर देन निफ्टी तो वहां पर वी विल बी यूजिंग दैट मोर नॉर्मली लेट मी गिव यू अ बेटर एग्जांपल लेट्स से सपोज फर्स्ट एग्जांपल वो कॉपी मत करना मैं दूसरा कराता हूं सो लेट्स से टाइम जीरो एंड लेट्स से 50 डेज आई इन्वेस्टेड 50 I received 60 and a dividend of 4. Let's say dusra option. Time 0, 28 months. I invested 50, I received 60 plus 4 ka dividend. And let's say third question. Time 0, time 8 years. 8 years, 6 months. I invested 50, I received 60 and a 4 ka dividend. In all the three situations, question 1, 2, question 3, your HPY is equal to 60 minus 50 plus 4 by 50, which is how much? 28% return. This is fine. Tino ke tino options mein, time option 1, question 1, question 2, question 3. In all the three examples I've given you, the holding period yield is 28%. It is not a per annum yield. It is not a per annum yield. होल्डिंग पीरियड रिटर्न की होल्डिंग पीरियड में आपने कितना कमाया उसका फॉर्मूला इज पी एन एट एनी टाइम एन दैट इज योर मच्योरिटी दैट इज योर फाइनल वैल्यू एन माइनस पी जीरो प्लस इंटरमीडिएट कैश फ्लोज बाई पी जीरो इज अ फॉर्मूला फॉर्मूला याद करना ईजी है कुछ याद करने लायक है भी नहीं सेलिंग प्राइस माइनस कॉस्ट प्राइस बाई कॉस्ट प्राइस है एंड इट गिव्स अ रिटर्न इंक्लूडिंग द कैश फ्लोज इन बिटवीन फॉर द होल्डिंग पीरियड नॉट अ पर एनम रिटर्न For the holding period, for the duration of your investment, what is the return you have generated? That is what HPY is giving you. Now moving from HPY to EAY, if I want to move from holding period return to effective annual return, I'll give you time. Ek baar dhyan do. Main fir aapko example copy karne ka bhi time dunga and EAY likhwa dunga. When I'm looking at EAY, that is your effective annual yield or return, EAY, EAR. EAY ka logic kya hai? EAY का लॉजिक इज वेरी सिंपल बाकी सारे रिटर्न पर एनम है ओके इट्स ओनली HPY दैट इज नॉट अ पर एनम रिटर्न EAY टेल्स यू दैट व्हाट डज $1 बिकम एट द एंड ऑफ वन ईयर इफेक्टिवली इसका मतलब खाली इतना ही है व्हाट डज $1 बिकम एट द एंड ऑफ वन ईयर बी वेरी केयरफुल बी वेरी अटेंटिव फर्स्ट सिचुएशन में अगर मैं EAY निकालूंगा तो EAY का मतलब क्या है 50 बिकम 64 एट द एंड ऑफ 50 डेज 50 becomes 64 at the end of 50 days. Matlab, agar main invest karta hun $1, how much does it become at the end of 50 days? 64 by 50. 64 by 50 is as good as 1 plus HPY. Karke dekh lo. Ek baar CF ko goli maro. Basically, HPY kya hai? PN minus P0 by P0, right? What does $1 become in 1 year? और वट डज $1 बिकम इन द होल्डिंग पीरियड इन 50 डेज पीएन बाई P0 बन रहा है ना इसको प्लस वन करके देखो यू विल गेट पीएन माइनस P0 प्लस P0 कट जाएगा यू विल गेट पीएन बाई P0 वन प्लस HPY इज पीएन बाई P0 वट डज $1 बिकम इन 50 डेज वन प्लस 0.28 राइट वन प्लस 28% दैट इज वॉट $1 बिकम्स इन 50 डेज राइट दैट इज पीएन बाई P0 1 becomes इतना in 50 days, तो 365 days में कितना होगा Minus 1 is your EAY. What does $1 become effectively in a 1 year period? ये ऐसा करना क्यों जरूरी है How is this working? How is it? ये क्यों power 365 by 50 किया Understand. मैं आज अगर एक डॉलर डालता हूं $50 डालता हूं मेरे को 64 कहां मिला 50 पे बीच में पैसा मिला क्या कुछ नहीं मिला So if I put $1 over here, it becomes 1.28 at the time 50 days. Wo wapas 50 days mein kitna banega? 100th day par 1.28 square. Wo wapas 150 pe kitna banega? 150 days pe. 1.28 to the power 3, 4, 5. Vaise karke change hoga. The compounding frequency is every 50 days. So 1 becomes 1.28 in 50 days. There is no debate on that. अगर मैं आज 50 डाला वो 50 डेज पे 64 दिया बीच में कुछ नहीं दिया मेरे को
So $1 invested today is going to become $1.28 at the end of 50 days. So agar one day mein mere ko chahiye, to kitna banega? 1.28 to the power 150th. Because tabhi one day mein it is becoming 1.28 to the power 1/50. Kyunki tabhi isko isi rate pe agar baar baar compound karoge 50 days mein, tab ja karke ye aayega na. Because if you compound it 50 times, hold to the power 50, it's 1.28. 1 becomes 1.28, so 50 times become 15 to 1.28, that is 64. Are you understanding the idea? The logic is ki apne 50 kab dale zero pe, 50 days pe kya mila? 64. So 1 daloge to 1.28 kab mil raha hai? 50 days par. To aapka compounding usi hisab se karna hoga. I'm investing $1 at time zero and getting 1.28 when at the time 50 days. So 365 days mein kitna? To the power 365/50. Minus 1 is the interest portion. Effectively, what do you earn in a year? That is EAY. Second situation, if I'm seeing, it's going to be the same thing, 64/50. Or I can write 1 plus HPY, that is equal to 1 plus 0.28. 1 becomes 1.28 in 28 months. So 1 month mein kitna? To 12 months mein kitna? To the power 12/28. 1 becomes itna in 12 months, so interest portion kitna hua ek saal ka? बिकॉज यहां पर 1 डालोगे तो वो यहां जाकर के 1.28 बनेगा. बीच में कुछ नहीं मिल रहा. अंडरस्टैंड द कंपाउंडिंग वाला प्रॉब्लम. यहां पर एवरी 50 डेज में यू आर गेटिंग द 28% इंटरेस्ट रेट. यहां एवरी 28 मंथ्स में आपको 28% इंटरेस्ट रेट मिलेगा. यहां यू आर गेटिंग द 28% इंटरेस्ट रेट आफ्टर एवरी 28 मंथ्स. सो यहां पे 1.28 हुआ तो नेक्स्ट 28 मंथ्स के बाद में 1.28 स्क्वायर होगा. दैट इज व्हाट दिस मींस. That if you put a dollar today, after 28 months, you get 28% return. And the same thing over here means ki aaj $1 daloge, 8 years, 6 months ke baad 1.28 hoga. So it becomes 1.28 after 8 years, 6 months. So 1 year mein kitna hoga? 1/8.6. Correct? Kya haan? Galti kya hai? Don't make this mistake. 8 years 6 months is not 8.6 years. People make these mistakes also. 8 years 5 months hote 8.5 karke kar dete. Be careful, don't make these kind of mistakes. Minus 1 is your answer. 1 becomes 1.28 in 8 years 6 months. So what does it become in 1 year? 1/8.5. 8 years 6 months is 8.5 years. 12 months is 1 year, 6 months is half year. So 1 becomes itna in 8.5 years. So 1 year mein kitna? Minus 1 is your interest portion. तो EAY का फॉर्मूला क्या निकल के आया? 1 प्लस HPY होल्ड द पावर 1/n माइनस 1. 1 बिकम्स 1 प्लस HPY n टाइम्स, माइनस 1 कर देंगे आंसर. और वो 1/n भी हो सकता है और 12/n और 365/n डेज n मंथ्स में है कि n इयर्स में है. उसके बेसिस पर 1 बिकम्स 1 प्लस HPY इन द होल्डिंग पीरियड. तो 1 ईयर में कितना? टू द पावर माइनस 1 इज द इंटरेस्ट पोर्शन. इफेक्टिव एनुअल यील्ड. कंपाउंडिंग कंपाउंडिंग कुछ नहीं. अभी $1 डाला टाइम जीरो पे, तो 1 ईयर के बाद में क्या लेके निकलोगे? इफ आई पुट अ $1 टुडे, देन व्हाट विल यू गेट एट द एंड ऑफ 1 ईयर? दैट इज व्हाट EAY स्टैंड्स फॉर. सो टेबल में लास्ट वाला लिखाना बाकी, वो मैं लिखवा दूंगा. आई विल डिक्टेट दैट. Take examples 1, 2, 3. Take the HPY for all the 3. Take the EAY for all the 3. So I'll give you like 20, 30 examples maybe. We'll do a lot of practice. So 1, 2, 3 example table ke baad le lo. Table fill kara dunga dheere dheere. And EAY ka last part I'm yet to give you.
Done. It's as simple as that. What does $1 effectively become in a 1 year time period? Uska jo interest portion hai, that is your EAY. Ki agar time zero pe $1 dalenge, to 1 year pe kya milega? Kya nikal ke aayega? Uska interest portion is your EAY, nothing else. MMY stands for money market yield or CD equivalent yield. CD matlab certificate of deposit. Certificate of deposit equivalent yield. And the formula is HPY into 360 by N. Samjha raha hun. Done. Now understand, there are two kinds of markets, capital markets and money market. Capital market, jahan se apne long-term funding raise karte hai. So if I want a 10-year bond, 10-year loan, equity shares, preference shares, if I want to raise money, if I want to raise capital, long-term business karne ke liye, then that is capital market. Money market is, jahan par meko 2 months, 3 months, 5 days, 10 days, 60 days, 9 months, 8 months, generally less than a year ke liye, when I want to borrow money, when I want to raise money, obviously equity shares to ho nahi sakta. 1 year के लिए कोई इक्विटी शेयर थोड़ी इशू होता है. इक्विटी शेयर इज अ गोइंग कंसर्न. इक्विटी शेयर इज नॉट समथिंग दैट हैज अ मैच्योरिटी. सो अगर आपको शॉर्ट टर्म बेसिस पे पैसा चाहिए तो कहां से रेस करते हैं? मनी मार्केट से. सो दैट इज वाई मनी मार्केट ईल्ड इज बेसिकली ईल्ड. अभी जो ईल्ड्स एंड रेट्स का बात कर रहे हैं ना, नाउ वील डू MMY, BY, BDY. सो वेन यू आर लुकिंग एट रेट्स, देर आर डिफरेंट काइंड ऑफ सिक्योरिटीज इन द मार्केट. अलग अलग सिक्योरिटी का अलग अलग फीचर्स होता है. Like money market yield over here, as I was saying, is a short-term money market security hoga. Capital market long-term hua. When you want to raise money for a shorter term period, 1 year or less type ka, then we are going to call it a money market instrument. So money market instruments ke liye jo yield calculate karte hai, interest calculate karte hai, that is your money market yield. सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट इज ऑल्सो वन ऑफ द मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स. जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट का इंस्ट्रूमेंट है सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट, वी विल स्टडी इन सम अदर चैप्टर. सो सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट इज लाइक अ शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट. अगर 2 महीना, 4 महीना, 6 महीना के लिए यू वॉन्ट मनी, देन इन दैट केस यू यूज सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स. एंड देर आर अदर शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज ऑल्सो.
सो दैट इज योर, दैट इज वाई वी कॉल इट अ सी डी इक्वैलेंट ईल्ड, कि सी डी के ऊपर में, सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट के ऊपर में वॉट इज द इक्वैलेंट रिटर्न ईल्ड दैट यू आर जनरेटिंग. When you're looking at the money market yield CD equivalent yield, or then when we see BY or BDY, bond equivalent yield, bank discount yield, अलग अलग type का security का अलग अलग features होता है, and उसके ऊपर return हम लोग अलग अलग type से calculate करना चाहते हैं. Like say suppose when you're looking at a shorter term security, do you think compounding is gonna be a big deal, it's gonna be a very important thing, yes or no? No. कंपाउंडिंग का इंपैक्ट तो लॉन्ग टर्म सिक्योरिटीज में जब इन्वेस्ट करते हैं तब ज्यादा फील होगा, तब वो कंपाउंडिंग का इंपैक्ट एंड एक्यूरेसी एंड ऑल बिकम्स मोर इंपॉर्टेंट. फॉर अ वेरी शॉर्ट टर्म पीरियड सिंपल इंटरेस्ट टाइप से काम चल जाएगा, बिकॉज एनी वेज व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट अ सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट, व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट अ सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट, इट इज नॉट दैट मैं आज पैसे लगाऊंगा फिर मेरे को 40-40-40 इंटरेस्ट मिलेगा बॉन्ड टाइप्स, वैसा कुछ नहीं है ना. आज 100 डालेंगे, दो तीन महीना बाद 110 मिल जाएगा, लेट्स से 10% और 105 मिल गया. और आज 100 डाले और से फॉर एग्जांपल आज 100 डाले तो 6 मंथ्स के बाद में आई विल टेक अ 4% रिटर्न, तो 100 प्लस 4% 6 मंथ्स का लेट्स से 102 लेके निकलेंगे. व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू इज फॉर डिफरेंट काइंड ऑफ सिक्योरिटीज डिफरेंट फीचर्स आर देयर एंड आई वांट टू कैलकुलेट डिफरेंट काइंड्स ऑफ यील्ड्स. व्हाई आर वी स्टडीइंग दिस? अलग टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स का अलग तरीके से यील्ड कैलकुलेट करेंगे, अलग तरीके से यील्ड रिप्रेजेंट करेंगे, दैट इज व्हाट वी आर ट्राइंग टू डू. So for a money market instrument, something like a certificate of deposit, what we do is, जो हम लोग का holding period yield था, उसको ही 360 day basis पर simple interest का calculation कर रहे हैं यहाँ पर, into 360 by n कर रहे हो, power में 360 by n नहीं कर रहे हो. So the first thing is that it is like a simple interest calculation, not a compound interest. And दूसरा, we are not using 365 days, we are using 360 days. बिकॉज वॉट हैपन्स इज मार्केट में क्या होता है ना, बहुत सारे सीडी ट्रेड कर रहे हैं, सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट ट्रेड कर रहे हैं, एंड कोई 90 डे का है, कोई 100 डे का है, कोई 180 डे का है, तो 360 को यूज करके कैलकुलेशन बिकम ईजी. एंड इट्स नॉट अबाउट मेकिंग योर कैलकुलेशन ईजी, एवरीबडी इज गॉट अ कैलकुलेटर, बट द पॉइंट इज यू नो कैलकुलेशन एज इन कंपेरिजन बिकम्स ईजी. एंड इस तरीके से उनको लिखा जा रहा है हमेशा से, वी बीन कोटिंग इट दैट वे, वी बीन राइटिंग इट दैट वे, इट बिकम्स ईजियर टू कंपेयर. अब ऑब्वियस सा बात है, एक 50 डे का सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट होगा, एक 200 डे का सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट होगा, किसमें इंटरेस्ट ज्यादा मिलेगा? 200 डेज में ऑब्वियसली रेट्स हम लोग सारे लेकिन पर एनम बोलेंगे, द रेट्स आर ऑलवेज ऑन अ पर एनम बेसिस. सो लेट्स डू अ फ्यू सम्स एंड लेट मी एक्सप्लेन इट थ्रू द सम्स. सो MMY का डिस्क्रिप्शन में लिखना, इसका डिस्क्रिप्शन थोड़ा 4-5 लाइन्स का है, ईल्ड ऑन शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज डैश ईल्ड ऑन अ शॉर्ट टर्म सिक्योरिटी डैश कैलकुलेटेड ऑन अ सिंपल इंटरेस्ट बेसिस यूजिंग अ 360 डे ईयर, कैलकुलेटेड ऑन अ सिंपल इंटरेस्ट बेसिस यूजिंग अ 360 डे ईयर. कैलकुलेटेड ऑन अ सिंपल इंटरेस्ट बेसिस यूजिंग अ 360 डे ईयर. कंफर्टेबल यहां तक? लेट्स सी अ फ्यू सम्स. आई थिंक 3 तक कराया था, एक और एग्जाम्पल लेते हैं. एंड यू नो बाय द एंड ऑफ दिस सेशन, बाय द एंड ऑफ दिस पर्टिकुलर पार्ट, यू नीड टू बी एबल टू कन्वर्ट एनी ईल्ड फ्रॉम एनी, मतलब बी वाई दिया बी डी वाई निकालो, बी डी वाई दिया ई ए वाई निकालो, एच पी वाई दिया एम एम वाई निकालो, सब आना चाहिए. एंड अगर कॉन्सेप्चुअली क्लियर नहीं होगा तो यू विल बी मेकिंग एन एरर एंड फिर याद नहीं रहेगा ना बाकी लेवल्स में आगे. सो यू हैव टू बी वेरी वेरी थारो, सो अंडरस्टैंड, खाली फॉर्मुला मगर पे मत ध्यान देना. लेट सी द फर्स्ट क्वेश्चन. MMY फॉर अ 200 डे सी डी इज इक्वल टू 6% एंड वी नीड टू कंप्यूट एच पी वाई एंड ई ए वाई. ध्यान दो, कॉपी लेटर. नाउ 200 डे सीडी मतलब टाइम जीरो पे पैसा डालेंगे एंड टाइम 200 पे पैसा निकालेंगे, इट्स अ 200 डे इन्वेस्टमेंट. नाउ 6% इज MMY. 6% MMY का मतलब क्या है? MMY का जो रेट है दैट इज अ सिंपल इंटरेस्ट बेसिस 360 डे ईयर यूज किया हुआ रेट. फॉर्मूला वाइज अगर देखोगे तो HPY इंटू 360 बाई एन इज इक्वल टू MMY, और
HPY into 360 by 200 is equal to 6%, or HPY is equal to 6% into 200 by 360. मेरे को तो मेथड समझ में आता नहीं है. सिंपल सा तरीका है. 6% 360 डेज का रिटर्न है. MMY मतलब क्या? द रेट्स आर एनुअल. 6% 360 डे का अगर यील्ड है तो 200 डेज का कितना इनटू 200 बाय 360? यही तो आया. अगर 6% इज 360 डे का, एंड वी नो इट इज सिंपल इंटरेस्ट बेसिस 360 डे योर बेसिस, वी नो दैट MMY इज नथिंग बट अ सिंपल इंटरेस्ट बेसिस पे 360 डे को यूज किया हुआ रेट. मतलब खाली इतना है कि 6% अगर 360 डे का रेट है तो 200 डेज का कितना रेट हुआ? 6% इंटू 200 बाई 360 कैलकुलेट 3.33%. इसका मतलब $1 इन्वेस्टमेंट एट टाइम जीरो बिकम्स 1.033 ओवर हियर. इसका मतलब खाली इतना ही है. अब आपका कंपाउंडिंग डिस्काउंटिंग जो करना है करो. सो द फर्स्ट थिंग व्हेन एवर वी हैव अ रेट इज कि अभी $1 टाइम जीरो पे डालेंगे तो कितना टाइम पे कितना बनेगा, फिर उसका कंपाउंडिंग डिस्काउंटिंग यू कैन डू. यू कैन नॉट से 1 बिकम्स 1.06 इन 360 डेज. दैट्स रॉन्ग. 360 डेज में 1 कितना बनेगा? 1.033 टू द पावर 360 बाय 200. 365 डेज में कितना 1 बनेगा? टू द पावर 365 बाय 200. 1 बिकम्स 1.033. द फर्स्ट थिंग इज टू फाइंड आउट दिस, और उसके बेसिस पे बाकी जो रेट निकालना निकालेंगे. सो द फर्स्ट थिंग इज कि इफ आई इन्वेस्ट $1 एट टाइम जीरो तो कितना टाइम पीरियड पे कितना बनेगा. द फर्स्ट थिंग ऑलवेज इज गोइंग टू बी कैलकुलेट दैट. MMY 6%, वील डू अ लॉट ऑफ सम्स, डोंट वरी, क्लियर हो जाएगा. 6% MMY मतलब कि 360 डे का रिटर्न 6% है फॉर अ 200 डे सिक्योरिटी. मतलब 200 डे का सीडी का MMY 6 है, 250 डे का सीडी का MMY कुछ और होगा, 300 डे का सीडी का MMY कुछ और होगा. एवरी सिक्योरिटी अलग अलग, मच्योरिटी के सिक्योरिटीज का रेट्स अलग अलग होगा. इफ यू गो टू द बैंक एंड यू वांट टू डू एन FD फॉर 5 ईयर, 7 ईयर, 8 ईयर, 10 ईयर, क्या सारे FD के रेट्स कॉन्स्टेंट रहते हैं? They're all different, right? Depending on the maturity, your rates are different. So even when we are investing in the markets, the rates are going to be different for every different security. And that's exactly why we want to do the calculations and comparisons and all. Ye figure out karne ke liye ki kaun sa security sabse acha rate de raha hum log ko. So 6% MMY matlab that 6% is the simple interest 360 day basis ka yield pure saal ka. To 200 day ka yield kitna ho? 6 into 200 by 360? So therefore, what is the return? $1 अगर आज टाइम जीरो पे डालेंगे, इट्स अ 200 डे सिक्योरिटी, राइट? मतलब टाइम जीरो पे इन्वेस्ट करने का, टाइम 200 पे पैसा लेके निकलने का. एंड दैट 200 डे के लिए द रिटर्न इज 3.3%, 3.33. सो $1 अगर आज टाइम जीरो पे डालेंगे तो 200 डेज पे कितना मिलेगा? 1.03333, आई थिंक रेकरिंग है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल HPY तो ऐसे ही निकल गया. HPY इज इक्वल टू 3.33%. एंड ऑल्सो इफ यू लुक एट इट, HPY क्या होता है? होल्डिंग पीरियड का रिटर्न. मेरा यहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ, यहां पैसा निकाला, होल्डिंग पीरियड का रिटर्न क्या है? 3.33%. दैट इज अ होल्डिंग पीरियड रिटर्न. EAY क्या होगा? दिस 1 बिकम्स 1.0333 इन 200 डेज. तो 1 डे में कितना? पार 1 बाई 200. तो 365 डेज में कितना? पार 365 बाई 200 माइनस 1 इंटरेस्ट पोर्शन इज द यील्ड. आज $1 डालोगे वो 1.0333 हुआ, वो 400 डेज पर जा करके 1.03333 स्क्वायर होगा. तो 365 पे कितना? आर यू अंडरस्टैंडिंग? इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू नोट कंपाउंडिंग का फ्रीक्वेंसी क्या है. एवरी 200 डेज पे मेरे को 3.33% मिल रहा है. टेक दिस एग्जांपल. Take 4, try 5, I'm doing 5.
Done. Five you are. Let's see. Question five is saying HPY is 2.1% for a 70-day bill. मतलब 70-day bill मतलब I'm probably investing a dollar at time zero and 70-day में it becomes 1.021. HPY मतलब होल्डिंग पीरियड यील्ड, उसमें पर एनम का कोई झमेला नहीं है. अभी MMY एंड EAY क्या है? EAY इज वेरी सिंपल, वन बिकम्स 1.021 इन 70 डेज, सो वन डे में कितना? टू द पावर 1 बाय 70, तो 365 डेज में कितना? टू द पावर 365 बाय 70, माइनस 1 इज द आंसर. एंड MMY तो और भी इजी है, 2.1% अगर 70 डेज का है तो वन डे का कितना? इंटू 1/70, तो 360 डे का कितना? इंटू 360/70. आंसर्स बता दो एक बार, कोई किया है तो. कितना? 10.7. बोलो. Getting this, following it, easy. MMY क्या हुआ? जो भी आप रिटर्न अर्न कर रहे हो उसको 360 डे बेसिस पे सिंपल इंटरेस्ट बेसिस पे एनुअलाइज करने का. आई एम अर्निंग 2.1% रिटर्न ऑन अ 70 डे बेसिस. 70 डेज का रिटर्न अगर 2.1 है तो सिंपल इंटरेस्ट बेसिस पर पार नहीं इंटू 360 डे ईयर को लेकर के वॉट इज द एनुअलाइज रेट. दैट्स ऑल आई एम डूइंग. आई एम एनुअलाइजिंग द 2.1% ऑन अ सिंपल इंटरेस्ट एंड अ 360 डे ईयर बेसिस. बोले इज एवरीबडी फॉलोइंग दिस, अंडरस्टैंडिंग दिस, कंफर्टेबल? ट्राई दिस. डन. नहीं हुआ कोई बात नहीं. सो योर इन्वेस्टमेंट, योर सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट इज फॉर 150 डेज. मतलब अपने यहां पे $1 इन्वेस्ट करेंगे एंड 150 पे अपने को पैसा मिलना चाहिए.
अभी इफेक्टिव एनुअल यील्ड इज 1.04 इज इक्वल टू 4.5%. दैट मीन्स $1 बिकम्स 1.045 इन 365 डेज. देयर इज नो डिबेट ऑन दैट. EAY मतलब 4.5% मतलब क्या? What does $1 effectively become at the end of 1 year? So one becomes यहाँ पे 1.045 to the power 150 by 365, right? One becomes 1.045 in 365 days. So what does one become in 150 days? 1.045 365 days में हो रहा है, तो one day में कितना? To the power 1 by 365. So 150 days में कितना? To the power 150 by 365. कितना है बताइए? 1.8 हो ही नहीं सकता, 1.04 है. अच्छा 1.018 इतना आया कैलकुलेटर में. ठीक है चलेगा, इतना काफी मिले. बोलो गेटिंग इट? सो बेसिकली वन बिकम्स 1.018253 इन 150 डेज. इसका मतलब मेरा HPY तो निकल ही गया. HPY क्या होता है? PN माइनस P0 बाई P0. एंड अपने इसीलिए $1 यूज करते हैं कि वन बिकम्स इतना, मतलब दैट इज द इंटरेस्ट पोर्शन, राइट? HPY होल्डिंग पीरियड यील्ड. PN माइनस P0 बाई P0 भी करोगे तो यही आएगा. तो दिस माइनस दिस इज 0.018253 बाई 1 इज 0.018253. बोलिए फॉलोइंग. एंड MMY अगर 1.8253% आपका रिटर्न 150 डेज का है, तो वन डे का कितना? 360 डेज का कितना? We compound, we calculate the annual rate on a simple interest basis and a 360 day year basis. 1.3. And obviously, MMY and EAY should be somewhere close to each other because both are ultimately per annum rates. HPY compare नहीं कर पाओगे. आसपास तो होना चाहिए ना, बहुत ज्यादा दूर तो नहीं होना चाहिए. बोलिए फॉलोइंग दिस. कंफर्टेबल? एक और क्वेश्चन करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं. एक बार कॉपी करो, आई गिव यू लिटिल हिंट एंड देन यू ट्राई. See, the idea is if we are indifferent between them का मतलब या तो इस पहला वाला सिक्योरिटी में इन्वेस्ट करो या दूसरे में करो, दोनों का EAY सेम होगा. इफ इफेक्टिवली बोथ आर गिविंग द सेम यील्ड, देन आई विल बी इनडिफरेंट बिटवीन द टू सिक्योरिटीज, राइट?
सो कई बार क्वेश्चन होगा फाइंड आउट द इक्वेलेंट रेट, मतलब इसका एम एम वाई इतना है, इसका बी वाई कितना होना चाहिए, या अगर एम एम वाई है तो वॉट इज इक्वेलेंट बी वाई. Whenever you are talking about equivalent rates or indifference between the two investments, you are indifferent between the two investments if both are giving you the same effective rate. Ultimately, $1 becomes kitna in 1 year is the same in two situations, then I'll be indifferent between both the securities, right? Aap 200 day ka security, 120 day ka security, 20 day ka security nahi compare kar sakte. I'll be indifferent between two securities if both are giving me the same EAY. Are you understanding that idea? So whenever I want to find out ki iska EAY, iska HPY itna, iska MMY batao, ya iska ye batao, whenever you are converting the rates, matlab ek rate se dusra rate jana matlab kya? Dono ka EAY same hoga. That is always the base of any conversion. We are calculating equivalent rates. Isme dala to iska agar BY itna hai, to iska ye kitna hai. I know I have not done BY, BDY. I'm coming to that. But when you are converting from, when you are transferring from one rate to the other, the idea is very simple. That my effective annual rate is going to be the same in both the situations. So thinking of that, try karo, 2 minute deta hu, let's see if you can get this. डन, लेट्स सी. नहीं हुआ कोई बात नहीं, देखो ये वाला थोड़ा डिफिकल्ट था. सो एम एम वाई ऑफ अ 20 डे सीरीज 4.8%. सो सबसे पहला चीज, टाइम 0 टू टाइम 20, इफ आई इन्वेस्ट अ डॉलर, द एम एम वाई इज 4.8%. 4.8% इज अ रेट फॉर 360 डेज, तो 20 डेज का रेट कितना? 4.8 × 20/360. एवरीबडी कंफर्टेबल विद दिस मच? कितना आया? 0.26666%. सो वन अगर इन्वेस्ट करेंगे, दैट बिकम्स 1.002666 व्हाटएवर. दैट इज व्हाट इट मींस. इसका और कोई मीनिंग नहीं है. वन डज नॉट बिकम 1.048 इन 360 डेज, वन डज नॉट बिकम 1.048 इन 365 डेज. ऐसा और कोई इंटरप्रिटेशन पॉसिबल नहीं है. वन 360 डेज में 1.048 नहीं बनेगा, वन 365 डेज में 1.048 नहीं बनेगा. ऐसा कोई इंटरप्रिटेशन नहीं है. वन बिकम सिंपली 1.002666 इन 20 डेज. देर इज नो अदर वे ऑफ इंटरप्रेटिंग दिस. कंफर्टेबल? अगर ये इतना बन रहा है तो कंप्यूट द एम एम वाई ऑफ 120 डे सीडी. मतलब अगर वन बिकम्स इतना इन 20 डेज, तो 120 डे में कितना बनना चाहिए? I'm assuming equivalent rates.
आई एम अज्यूमिंग कि दोनों का ई ए वाई सेम आएगा. इफ वन बिकम्स इतना इन 20 डेज, तो 120 डे में कितना बनेगा? टू द पावर 120 बाई 20. टेल मी द आंसर. एक बार बताओ, मैं अब बता रहा हूँ एक दो तरीके से और बता रहा हूँ. अरे 1.17 आएगा, नहीं आएगा. 1.01. एक और बता दो, एक दो. क्या कर? That is what $1 becomes. $1 becomes 1.016, 107 in 120 days. मतलब 120 day का जो CD है, उसका HPY is equal to 1.6107%. जो 20 day का CD है, उसका HPY is equal to 0.26666%. इसका MMY is equal to 4.8%. इसका MMY Now, if you want, इसका ई ए वाई अलग से निकाल लो आप, इसका ई ए वाई अलग से निकाल लो आप, गारंटीड आंसर सेम आएगा. अंडरस्टैंड, इफ वन बिकम्स 1.0026666 इन 20 डेज, वट डज इट बिकम इन 120 डेज? टू द पावर 120 बाई 20. वट डज इट बिकम इन 365 डेज? टू द पावर 365 बाई 20, राइट? अगर अपने बोलते एक बार खाली समझो, अगर अपने बोलते हैं 1 becomes 1.0026666 in 20 days, what does it become in 365 days? इतना. तो इसका EY क्या होगा? इतना, करेक्ट. ये EY को लेकर के 1 becomes, ये अगर EY है तो 1 becomes कितना in 1 year? इतना. तो 120 days में कितना होगा? अल्टीमेटली ये EY दोनों का सेम हुआ ना. थिंक अबाउट इट, EY दोनों का सेम ही आएगा. ट्राई कर लो खुद से. So you cannot say कि MMY of 20 day security 4.8% है, तो 120 day का security का MMY is also 4.8. That's wrong. 4.8% MMY किसका है? 20 day का कि 120 day का? 20 day वाले का. तो पहले ये बनाओ कि 0-1 becomes कितना in 20 days. उसके बाद में आगे बढ़ेंगे. So first of all the compounding thing, मतलब every 20 days 1 becomes इतना, every 120 days 1 becomes इतना. ये इसका to the power 120 by 20 करके आया है. इसका ये वाई निकालोगे तो क्या होगा? टू द पावर 365 बाई 120 कटेगा, 365 बाई 20 आएगा. और इसमें भी अगर पर ई ए वाई निकालने का ट्राई करोगे, टू द पावर 365 बाई 20, एक ही बात है ना. वन बिकम्स कितना इन वन ईयर? दिस टू द पावर 365 बाई 20. तो 120 डेज में कितना? टू द पावर 120 बाई 365 कटा, अल्टीमेटली 120 बाई 20 आया ना. 1 becomes इतना in 20 day, 1 becomes कितना in 120 day. Simple. Understand, think. I know there is a little confusion, वो होता है. You'll take time, it'll get fine. Take this example down. And this is very useful, this way of understanding. Sorry. Take this one.
ये $1 यहाँ पे कितना बनेगा वो निकला 1.6107 इज एचपी है, देखो 1.6107% गाइस क्विकली डन। Take this for VY. ये बहुत इजी है, इसमें कुछ करना ही नहीं है।
डन, टेबल में ऐड हो गया ये. सो बेसिकली बी वाई स्टैंड्स फॉर बॉन्ड इक्विवेलेंट यील्ड. नाउ बॉन्ड इक्विवेलेंट यील्ड में क्या होता है, नॉर्मली बॉन्ड्स पे इंटरेस्ट ऑन अ सेमी एनुअल बेसिस. वी अंडरस्टूड द बेसिक लेवल ऑफ बॉन्ड कैलकुलेशन, किए थे अपने लोग. द आइडिया इज वेरी सिंपल. नाउ इफ बॉन्ड इज गिविंग रिटर्न्स, बॉन्ड्स जो कूपन देता है, जो इंटरेस्ट देता है, उसको कूपन बोलते हैं. बॉन्ड्स जो है नॉर्मली सिक्स मंथ्स पे इंटरेस्ट दे रहा है. सो बेसिकली इफ यू बाय अ 20 ईयर बॉन्ड नाउ, अच्छा नाउ द कंपाउंडिंग बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट, राइट, बिकॉज इट्स अ लॉन्ग टर्म बॉन्ड. बॉन्ड इज अ लॉन्ग टर्म इंस्ट्रूमेंट. वो अपना मनी मार्केट टाइप का इंस्ट्रूमेंट नहीं है, वो कैपिटल मार्केट का इंस्ट्रूमेंट है, वो लॉन्ग टर्म इंस्ट्रूमेंट है. तो कंपाउंडिंग बिकम्स इंपॉर्टेंट. 365 डेज ऑल्सो बिकम्स इंपॉर्टेंट, बिकॉज 360 एंड ऑल चलता है, इंटरेस्ट वगैरह चलता है, वो सब चीज शॉर्ट टर्म में. लॉन्ग टर्म में द इम्पैक्ट विल बी ह्यूज कंपाउंड हो करके, राइट. सो बॉन्ड्स बेसिकली क्या है, यू बाय अ बॉन्ड फॉर लेट्स से $1,020, $980, $990 और समथिंग. वो आपको हर सिक्स मंथ्स में, अगर उसका कूपन रेट लेट्स से 8% है, वो 40 हर सिक्स मंथ्स पे देगा. और मैच्योरिटी पे जाकर के $1,000 आपका फेस वैल्यू एंड $40 का लास्ट कूपन आपको देगा. सो बॉन्ड्स क्या है, वो आपको इंटरेस्ट क्या कर रहा है, कूपन बोलते हैं उसको, वो इंटरेस्ट आपको सिक्स मंथ्स बेसिस पे देता है. सो डोंट यू सी दैट यू हैव मनी, यू हैव कूपन्स, यू गॉट इंटरेस्ट दैट कैन बी इन्वेस्टेड ऑन अ सिक्स मंथ्स बेसिस, करेक्ट. इफ बॉन्ड्स नॉर्मली गिव कैश फ्लोज, इफ बॉन्ड्स आर नॉर्मली गिविंग अस कूपन्स ऑन अ सिक्स मंथ्स बेसिस, डोंट यू ऑब्जर्व दैट वी आर गेटिंग इंटरेस्ट ऑन अ सिक्स मंथली बेसिस. सो जो रिटर्न होगा उसको सिक्स मंथ्स बेसिस पे एक्सप्रेस करेंगे तो बेटर होगा. सो बेसिकली फाइ द मोमेंट आई से 12% पर एनम कंपाउंडेड सेमी एनुअली, दैट वेरी मोमेंट यू नो कि 6666 इंटरेस्ट मिलेगा 100 पे. If I tell you 10% is a bond yield, you immediately know 5555 करके मिलेगा every 6 months पे. Are you understanding? So bonds का yield को the way we mention is bond equivalent yield is basically x percent per annum compounded semi annually. If you express the yield in this format, x percent per annum compounded semi annually, that is BY. मतलब मैं आपको क्वार्टरली रेट दे दिया, आप उसको सेमी में कन्वर्ट कर दो, आंसर आ गया. मैं आपको मंथली रेट दे दिया, आप उसको सेमी एनुअल इक्विवेलेंट रेट बता दो, आंसर आ गया. वी हैव डन दिस पार्ट. मैं आपको एनुअल रेट दे दिया, आप मेरे को सेमी एनुअल बता दो, आंसर आ गया. इफ आई एम टेलिंग यू 12% इज अ पर एनम रेट, 1 बिकम्स 1.12 इन फुल ईयर. सो सिक्स मंथ्स में कितना इंटरेस्ट पोर्शन इंटू 2, ऐसे ही कर रहे थे ना. 12% इज एनुअल रेट, मतलब 1.12 शुड बी इक्वल्स टू 1 प्लस एक्स बाय 2 होल स्क्वायर, राइट. ये एक्स ही तो बी वाई है. I want to find out the semi-annual rate. If x percent per annum compounded semi-annually hai, iska matlab kya? 1 becomes 1 plus x by 2 in 6 months and whole square in 1 year, which is equal to EAY. Suppose I'm telling you 12% per annum annually compounding, meko equivalent semi-annual rate nikal ke do. Ye calculations kar chuke hum log. Wahi same cheez hai, usi ko BEY bol rahe. And why are we doing that? Because most of the bonds pay interest or coupons on a semi-annual basis. That is why we want to express the yield, bond equivalent yield, as x percent per annum compounded semi-annually. Aur isi se formula bhi aaya hai, bahut easy hai. 1 becomes 1 plus EAY 1 year mein. Toh 6 months mein kitna? To the power half. Interest portion kitna? Minus 1 into 2 answer. Yehi sab kiye the na? If time 0 pe, 1 year pe, 1 becomes 1.10. तो सिक्स मंथ्स में कितना होगा 1.10 का रूट, इंटरेस्ट पोर्शन कितना माइनस वन, और इसका डबल कर दो तो एक्स परसेंट पर एनम कंपाउंडेड सेमी एनुअली आ गया. वी हैव डन दिस, वही कर रहा है. इसको रीअरेंज करने से ये आ जाएगा, 1 बिकम्स 1 प्लस बी वाई बाई 2 इन 6 मंथ्स, तो 1 ईयर में कितना होल स्क्वायर माइनस 1 करो इंटरेस्ट पोर्शन इफेक्टिव एनुअल यील्ड. दिस वन यू नो ऑलरेडी. बोलो प्रॉब्लम है तो बताओ. Comfortable? कौन सा क्वेश्चन नंबर में थे अपने? 7 हुआ था लास्ट.
हाँ ओ सॉरी सॉरी ट्राई दीज फर्स्ट 3-4 हो जाना चाहिए आप लोग से 8, 9, 10, 11 हो जाना चाहिए और लेट मी ट्राई लेट्स सी क्वेश्चन 8 तो बहुत इजी है ई ए वाई इज 4% मीन्स 1 बिकम्स 1.04 दैट इज व्हाट दिस मीन्स सो हाफ ईयर पे व्हाट डज 1 बिकम 1.04 का रूट इंटरेस्ट पोर्शन कितना है -1 इंटू 2 इज द आंसर 6 मंथ्स का इंटरेस्ट इंटू 2 दैट इज द आंसर बताना कितना है आंसर See, the idea is very simple. If I pay 3.96% interest semi-annually, the ultimate return will be, the ultimate amount will become 1.04. Because 1 will become kitna? 1.0396 by 2. Correct? By 2, 1 plus
सो वन ईयर में कितना होगा, इतना माइनस वन इज द आंसर. आर यू अंडरस्टैंडिंग द लॉजिक ऑफ द फॉर्मूला. 3.96% सेमी एनुअली मतलब क्या होता है, वन बिकम्स वन प्लस 3.96 बाय 0.0396 बाय 2 इन 6 मंथ्स. वन ईयर में कितना होगा, होल स्क्वायर माइनस वन करोगे इफेक्टिव रेट आएगा. देख लो सेम है, करके देख लो ना. ये टू इधर आया, माइनस वन इधर आया, हाफ इधर आया, माइनस वन इधर आया, यही तो कर रहे हो. 4% एनुअली दो या 3.96% सेमी एनुअली दो, वी आर इनडिफरेंट. दैट इज वॉट यू आर डूइंग. Everybody with me? ये भाई हुआ, this one. This is very simple. Seven percent semi-annually. That means I get 3.5% per 6 months. One becomes 1.035 in 6 months. So one year में कितना? 1.035 square minus one करो, ये भाई आ गया. Tell me, good till here. कितना आया? 7.125%. 1.225%. 10% per annum compounded monthly, compute BEY. 10% per annum compounded monthly matlab 1 becomes 1 plus 0.10 by 12 in 1 month. 6 months mein kitna? Interest portion double. 1 becomes 1 plus 0.10 by 12 in 1 month. To the power 6 in 6 months. So 6 months में इतना बन रहा है, माइनस वन करेंगे 6 months का इंटरेस्ट आया, इंटू टू करेंगे आंसर आया. What you might have done, जो लोग थोड़ा लंबा मेथड किए होंगे वो लोग क्या किए, 1 plus 0.10 by 12 is what 1 becomes in 6 months, 1 month. तो 1 year में कितना, माइनस वन करोगे ई ए वाई आएगा. आपने क्या किया है, फिर 1 plus ई ए वाई किया, होल्ड टू द पार हाफ, 6 आया ना, और फिर माइनस वन इंटू टू. यू डन द सेम थिंग. If you've gone from monthly to EAY, then EAY to BEY, ultimately you've done the same thing. But you've gone a step further. You've done an extra step. And the problem is not about doing an extra step. The problem is, ki jab meko pata hai ki 1 kitna banega 6 mahina mein nikal lo, minus 1 karke double kar do, so why to go that extra step? Understand the logic, right? 1 becomes 1 plus 0.10 by 12 in 1 month. So 6 months mein kitna, to the power 6? Interest portion minus 1 into 2, answer. बोलो 12% पर एनम कंपाउंडेड सेमी एनुअली मतलब क्या, 12 का हाफ 6% 6 मंथ्स में मिल रहा है, राइट? तो 6 मंथ्स का इंटरेस्ट का डबल ही तो हो गया x परसेंट पर एनम कंपाउंडेड सेमी एनुअली. बोलिए गुड टिल हियर. बोलो, अरे 12% सेमी एनुअली मतलब 1 बिकम्स 1.06 1.06 स्क्वायर, तो 6 मंथ्स का इंटरेस्ट लाएगा, उसको इंटू 2 करना पड़ेगा. तो रेट पर एनम है ना, रेट पर एनम है. आप 6 मंथ्स का इंटरेस्ट निकाले हो यहां पर, अपने को x परसेंट पर एनम कंपाउंडेड सेमी एनुअली, कंपाउंडिंग सेमी एनुअली है, बट रेट्स आर ऑलवेज गिवन ऑन अ पर एनम बेसिस, दैट इज व्हाई इनटू 2. बोलिए कंफर्टेबल, आंसर क्या है बता दो, कोई कहा तो कितना, 10.2107. अभी बोल रहा है क्वार्टरली रेट निकालने. सी इज वेरी सिंपल, 11% BEY मतलब 1 becomes 1.055 in 6 months. 11 का half is 5.5%. 1 becomes 1.055 in 6 months. तो 1 quarter में कितना होगा? To the power half, minus 1 into 4 is the answer. Think about it. आपने max to max किया होगा. 1 becomes 1.055 in 6 months. To the power 1/6 is 1 month into 3. To the power 3 is 1 quarter. 6 मंथ्स में इतना, तो 1 क्वार्टर में कितना, 6 महीना में इतना, 3 मंथ्स में कितना, टू द पावर हाफ. माइनस 1 इज द इंटरेस्ट फॉर 1 क्वार्टर, इनटू 4 इज द पर एनम रेट, 10.85 21% 28%. एंड ऐसे भी 11% से कम लगेगा, सोचो, बिकॉज 11% इज व्हेन आई एम गिविंग इंटरेस्ट ऑन अ 6 मंथ्स बेसिस. सो इफ आई एम गिविंग इंटरेस्ट ऑन अ क्वार्टरली बेसिस, थोड़ा कम देने से भी सेम इक्विवेलेंट रेट आएगा. इसका ईवाई, इसका ईवाई सेम है ऑब्वियसली. Think. बोलो गुड टिल हियर.
देखो प्रॉब्लम है तो बताओ, देन आई एम डूइंग द लास्ट टू. डन, समझ में आ रहा है? वन बिकम्स 1.055 इन 6 मंथ्स, सो 3 मंथ्स में कितना होगा? तो दोबारा 3/6, दैट इज हाफ. लेट्स सी द नेक्स्ट वन. 100 डेज सीडी एमएमवाई इज 4.5%. तो सबसे पहला चीज, टाइम जीरो 100 डेज, एमएमवाई 4.5%, मतलब 4.5% 360 डे का रेट होगा. सो 100 डे का कितना, हाउ मच? 1.25%. मतलब यहां $1 डालेंगे, इट विल बिकम 1.0125 आफ्टर 100 डेज. इसका मतलब ये है, देयर इज नो अदर इंटरप्रिटेशन. 1 बिकम्स 1.0125 एट द एंड ऑफ 100 डेज. अग्रीड? मतलब 1 बिकम्स 1.0125 इन 100 डेज, तो पूरा साल में कितना, 365/100, तो आधा साल में कितना, हाफ माइनस 1 × 2. आंसर सोचो, 1 बिकम्स 1.0125 इन 100 डेज, वन डे में कितना होगा, 1/100. 365 डेज में कितना होगा, 365/100. तो एक साल में इतना होगा, तो दिस टू द पावर हाफ, 8^m × n इज इक्वल टू 8^mn, राइट? सो दिस टू द पावर हाफ, तो 1 बनेगा इतना 6 मंथ्स में. इंटरेस्ट पोर्शन कितना, माइनस 1 × 2 इज द आंसर. बोलिए, आंसर आया कोई का, कोई निकाला था? गुड. फॉर्मुलाज मगर मत करो, ज्यादा इजीली सम्स होगा, एंड यू विल नीड अ लॉट ऑफ कॉन्सेंट्रेशन एंड पीस ऑफ माइंड व्हेन यू आर डूइंग दीज सम्स. व्हेन यू आर स्टडिंग दिस, प्रैक्टिस करना होगा शुरू में, बहुत पेशेंस के साथ करना पड़ेगा घर पे बिना डिस्ट्रैक्शन के, विच इज बिकमिंग मोर ऑफ अ प्रॉब्लम नाउ डेज. सो यू कैन नॉट बी डिस्ट्रैक्टेड व्हेन यू आर स्टडिंग नाउ. स्कूल में क्लास 1-2 में जैसे पढ़ते थे ना, वैसे पढ़ना होगा, जीरो डिस्ट्रैक्शन. See if this is fine. Bolie, comfortable till here? Sure. So last one. BY is equal to 6%. टाइम जीरो टाइम 80. मेरे को 80 डे सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट का एमएमवाई निकालना है. वन, सी वन थिंग इज वेरी सिंपल, 1 बिकम्स 1.03 इन 6 मंथ्स. हाउ मच डज इट बिकम इन 1 ईयर? हाउ मच डज इट बिकम इन 80 डेज? इफ आई इन्वेस्ट डॉलर, $1, 1 बिकम्स 1.03 इन 6 मंथ्स, 6% पर एनम कंपाउंडेड सेमी एनुअली. 1 becomes 1.03 in 6 months. So 1 year mein kitna, whole square. So 80 days mein kitna, into 80/365. 360 nahi hoga wahan par. Jo yahan ka holding period yield hota hai, usko into 360/n karte hai. 1 becomes 1.03 in 6 months. In 1 year it becomes 2 to the power 2. In 1 day it becomes into 1/365. In 80 days it becomes 2 to the power 80, which is how much? 1 becomes 1.0134042. HPY, I know I did not ask for it, but that is this. MMY, अगर 1.3042 आपको मिल रहा है,
क्या बोलते हैं, अगर 1.3042% 80 डेज में मिल रहा है तो 360 डेज में कितना मिलेगा इंटू 360 बाय 80? 80 मेरा कुछ और आया, फाइव पॉइंट एट सिक्स एट नाइन. ई ए वाई भी अगर निकालने का मन है, अरे ये तो इससे करना ही नहीं चाहिए, इसी से हो जाएगा. 1.03 स्क्वायर माइनस वन, बोलो सी इफ देयर इज एनी इश्यू. वन बिकम्स हाउ मच इन हाउ मेनी डेज? फोकस फोकस. बोलो क्लियर. ठीक है, यहां तक आधा घंटा टांग सकते हैं. हाँ थैंक यू. यहां तक ठीक है गाइस, राइट? बी डी वाई लिखना लास्ट. Take this, I'm explaining. डंडे ले आओ, कॉपीड. ठीक है, ये सबसे ट्रिकी है, आधा घंटा में नहीं होगा, नेक्स्ट डे करते हैं.